Hello students, welcome all of you in this new video. In this video I'm going to discuss about the reflection. So before getting to the reflection, I would like to introduce all of you with some basic concepts of coordinate geometry. So in coordinate geometry, this particular horizontal line is considered as x-axis and this vertical line is considered as y-axis. Now if we move along this particular line, it will be considered as plus x direction. If we move in this particular direction, that is considered as minus x direction. This direction, if you move, so this will be considered as plus y direction. And similarly, if we move in this direction, it will be considered as minus y axis. Now, since it has a basically two dimensional plane, because yahan pe sirf hamara x axis and y axis hai, so location of a point is represented by two values, that is value of x, value of y. Suppose this is your 1, this is your 2, and this is your 3, okay, and yahan pe y ki 1 value hai, yahan pe y ki value 2 hai. So suppose mujhe ek point chahiye. इस पॉइंट की अगर जो मैं बात करूं, तो इस पॉइंट तक हमें पहुंचने के लिए फर्स्ट वी हैव टू गो इन एक्स. सो एक्स में हमें कितना चलना पड़ेगा, 1, एंड अगेन वी हैव टू गो 1 मीटर इन वाई, 1 मीटर और 1 सेंटीमीटर इन वाई. सो दिस पर्टिकुलर पॉइंट हैज़ द कोऑर्डिनेट्स ऑफ 1, 1. ये वाली वैल्यू जो होती है एक्स, बाद वाली वैल्यू को हमेशा हम वाई कंसिडर करते हैं. सो विच मीन्स टू रिप्रेजेंट अ पॉइंट इन दिस पर्टिकुलर प्लेन, we must have at least two values. Now moving forward, so suppose I have a point 1, 1. This is your x axis and this is your y axis. This is your point 1, 1. Now if I suppose someone asked me about the reflection of this particular point about y axis. Okay, reflection हमारा बहुत सारे तरीके से हो सकता है. Suppose someone ask, this is your point P. So point P का reflection हमें किसके about निकालना है, y axis के about. So y axis को आपको क्या assume करना है, y axis को आपको मानना है there is a plane mirror located on the y axis. So now you have learned in the basic physics that suppose यहाँ पे हमारा एक कोई point P है and ये this y axis is considered as plane mirror. So आप क्या करेंगे, y axis से इस point की distance निकाल लेंगे. So that distance will be 1 meter or 1 centimeter. So होता क्या है कि plane mirror जो होगा, इस particular point का image जितना distance पे ये point है y axis से, उतना ही पीछे opposite direction में बनाएगा. So which means the image of this point will be P dash. Image of this point will be P dash. It is represented by P dash. And जितना distance पे object होता है, इतना distance पे हमारा image बनेगा. So which means ये distance हमारी 1 आ गई. So now the value of x will be 1 and इसका height हमारा change नहीं करेगा. So which means height अभी भी नहीं change हुआ है. So height, initial height हमारी 1 थी. Height means y, ये हमारा 1 था. So this point will be, and now since this value is taken in this particular direction, so it will be considered as minus. So इस point का जो location हो, P dash का जो location होगा, it will be minus 1, 1, because x direction में हमारा change हुआ है, because it has it is you know, it has come in this particular direction, and this particular direction x is to be taken as negative. Now consider the same example. Now consider the same example, same point is there, this is your point P, that is 1, 1. Now I have to draw its image about y x axis. So mujhe kya karna hai, iska image x axis ke along draw karna hai. So now I will consider the plane mirror on the x axis, and again I will measure this particular distance, means distance of point from x axis, which is obviously is going to 1 meter or centimeter. So अब क्या प्लेन मिरर जो है, इसका इमेज जस्ट ऑपोजिट बनाएगा, एंड द डिस्टेंस ऑफ इमेज विल बी सेम एज द डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट. सो दिस विल बी योर पॉइंट पी डैश. ओके, अगेन अब देख सकते हैं, इस पॉइंट तक पी डैश तक जाने के लिए आपको एक्स डायरेक्शन में 1 चलना पड़ेगा. सो एक्स की रीडिंग हम यहाँ पे लिख देते हैं,
एंड सिंस ये पॉइंट हमारा नीचे आ रहा है, सो नीचे आने के लिए आपको क्या चलना पड़ेगा, वन चलना पड़ेगा, बट क्योंकि मैंने बताया था जब नीचे आएंगे तो वाई की वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी, सो दैट वैल्यू विल बी नेगेटिव. सो रिफ्लेक्शन ऑफ पॉइंट पी अबाउट एक्स एक्सिस इज 1, -1. सो इन दिस वे वी कैन कैलकुलेट रिफ्लेक्शंस. सो नाउ स्टूडेंट्स कंसिडर सम मोर एग्जाम्पल्स. सपोज there is a point Q whose coordinates are 2, -5. coordinates are 2, -5. so पहले तो देखते हैं ये point हमारा कहाँ पर जाएगा. so x की value देख सकते हैं आप positive है. so this is 1 unit, this is 2 unit, so this is your 2, x is equals to 2 and -5, -1, -2, -3. -4 and here somewhere here you will be having your -5. सो विच मीन्स इस पॉइंट तक हमें जाना है तो पहले एक्स में 2 चलना पड़ेगा, देन आई हैव टू ट्रेवल -5. सो दिस इज़ योर पॉइंट 2, -5. सपोज अब मैंने इस पॉइंट का रिफ्लेक्शन वाई एक्सिस के अबाउट कहाँ निकालने के लिए, किस एक्सिस के अबाउट, वाई एक्सिस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे. सो अब वाई एक्सिस पे हमें प्लेन मिरर को प्लेस करना है एंड वाई एक्सिस से इस पर्टिकुलर पॉइंट की डिस्टेंस निकालनी है. सो डिस्टेंस ऑफ दिस पॉइंट फ्रॉम वाई एक्सिस विल बी दिस पर्टिकुलर डिस्टेंस एंड दिस डिस्टेंस इज इक्वल्स टू दिस 2 meter. सो इसका रिफ्लेक्शन हमें वाई एक्सिस के अबाउट निकालना है. सो दिस पॉइंट सपोज दिस इज़ योर क्यू, सो क्यू डैश यहाँ पे कहीं होगा, दिस विल बी योर क्यू डैश एंड क्यू डैश के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे, सिंस ये डिस्टेंस हमने 2 निकाली है तो इसका मतलब पॉइंट जो होगा 2 meter इधर उसका इमेज बन रहा होगा क्यू डैश का. एंड 2 meter इधर आने का मतलब अब देखें एक्स हम इधर आ गए हैं, नेगेटिव एक्स एक्सिस पे आ गए हैं, सो विच मीन्स क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का 2 आएगा एंड 5 ऑलरेडी हमारा नेगेटिव था. सो दिस इज व्हाट यू हैव, सो कोऑर्डिनेट्स ऑफ क्यू विल क्यू डैश विल बी -2, -5. सो नाउ वी विल बी फाइंडिंग, ओके वी विल कंसीडर अनदर वन मोर एग्जांपल टू फाइंड द रिफ्लेक्शन. सो सपोज यू हैव बीन गिवन अ पॉइंट -3, -4. पॉइंट आपका क्या है, -3, -4. सो एक्स में आपको -3 आना है, दिस इज़ योर 1 unit, दिस इज़ योर 2 unit, दिस इज़ योर 3 unit. सो दैट पॉइंट विल बी -3, एक्स इज इक्वल्स टू -3. -4 के लिए दिस इज़ 1, दिस इज़ 2, देयर यू हैव 3 एंड देन फाइनली यू हैव 4. सो दिस पर्टिकुलर पॉइंट इज -3, -4. नाउ अगेन यू हैव टू फाइंड द रिफ्लेक्शन ऑफ दिस पॉइंट अबाउट दिस पर्टिकुलर एक्स एक्सिस. सो कंसिडर अ प्लेन मिरर ऑन दिस एक्स एक्सिस एंड एक्स एक्सिस से इसकी डिस्टेंस निकाल लो, तो ये लेंथ आएगी एंड इस लेंथ को हम लोग क्या बोलते हैं, वाई. सो वाई की वैल्यू यहाँ पे क्या है, -4. सो विच मीन्स इसका जो इस पर्टिकुलर पॉइंट पी है ना, इसका इमेज यहाँ पे कहीं बनेगा एंड उस इमेज का नाम हम लोग क्या देंगे, पी डैश. एंड दैट पी डैश विल बी इक्वल टू ये जो वाई की वैल्यू नेगेटिव थी, इट विल बिकम पॉजिटिव एंड एक्स हमारा एज इट इज रहेगा -3 and +4. दैट इज़ वॉट यू गेट. ओके सो यहाँ से हमें एक कंक्लूजन निकाल सकते हैं हम लोग कि वेन एवर रिफ्लेक्शन अबाउट एक्स एक्सिस, सपोज एक पॉइंट आपको गिवन है, अ पॉइंट इज गिवन टू यू, से दिस पॉइंट इज, एक पॉइंट हम लोग अज्यूम कर लेते हैं a, 0. एक पॉइंट क्या है, सॉरी देर इज़ अ पॉइंट a, b. ओके एंड इस पॉइंट का अगर जो हमें पूछा जाए वाई एक्सिस के अबाउट रिफ्लेक्शन, यू हैव टू कैलकुलेट रिफ्लेक्शन ऑफ दिस पॉइंट अबाउट वाई एक्सिस. सो वाई एक्सिस से डिस्टेंस क्या होगी, ये एक्स की वैल्यू होती है एंड एक्स इज इक्वल्स टू क्या होता है, ए. एक्स की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, ए. सो इसका क्या करेंगे आप, ए को माइनस कर देंगे, ओके एंड बी हमारा एज इट इज़ रहेगा. तो यहाँ से एक रिजल्ट हमारा ये आ सकता है, जब भी वाई एक्सिस के अबाउट रिफ्लेक्शन हमसे पूछा जाएगा, सो एक्स की जो वैल्यू होगी, वी विल चेंज द साइन ऑफ दैट पर्टिकुलर सिंबल. जैसे यहाँ पे मान लीजिए प्लस ए, दिस पॉइंट इज गिवन एज प्लस ए, सो उसका रिफ्लेक्शन आपको वाई एक्सिस के अबाउट निकालना है. सो दैट रिफ्लेक्शन पॉइंट विल बी -a, -b, विच मीन्स साइन ऑफ द एक्स कोऑर्डिनेट इज रिवर्स्ड व्हेन यू आर आस्क्ड टू फाइंड द रिफ्लेक्शन अबाउट द वाई एक्सिस. नाउ
इन द सेम वे इफ़ यू लुक फॉर द वाई एक्सिस सपोज दिस पॉइंट सेम पॉइंट आई हैव कंसिडर्ड ए कॉमा बी एंड अब रिफ्लेक्शन में एक्स एक्सिस के अबाउट पूछ रहा हूँ. सो एक्स एक्सिस के अबाउट रिफ्लेक्शन में हम ये डिस्टेंस चाहिए एंड ये डिस्टेंस किसकी होगी वाई की. सो द कोऑर्डिनेट ऑफ वाई विल बी रिवर्स्ड. सो ए कॉमा माइनस बी विल बी योर रिफ्लेक्शन पॉइंट. सो इफ यू आर आस्क्ड टू कैलकुलेट द रिफ्लेक्शन पॉइंट अबाउट एक्स एंड वाई एक्सिस. सो एक्स एक्सिस के अबाउट जब आप रिफ्लेक्शन पॉइंट कैलकुलेट कर रहे होंगे सो यू विल बी रिवर्सिंग द वैल्यू ऑफ वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू का साइन आप रिवर्स कर रहे होंगे. नाउ मूविंग अहेड अब अगेन आई एम गिविंग अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. नाउ सपोज ये आपका पॉइंट है 3.4. पॉइंट इज गिवन एज 3.4. ओके आई थिंक इसको मुझे 4.3 करना पड़ेगा. ओके आई एम जस्ट डिलीटिंग इट. सो पॉइंट आपको क्या गिवन है. यू गिवन पॉइंट इज 2.4. ओके सो 2.4 विल बी समवेयर हियर. सो 2.4 दिस पॉइंट इज 2.4. ओके अब हमने एक लाइन कोई सेलेक्ट कर ली. सपोज वो लाइन मैंने बोली एक्स इज इक्वल्स टू 1 या एक्स इज इक्वल्स टू माइनस 1. मैंने एक लाइन बोल दी आपको एक्स इज इक्वल्स टू माइनस 1. ओके लाइन इज गिवन एज एक्स इज इक्वल्स टू माइनस 1. अब आपको जो इस पॉइंट का रिफ्लेक्शन है वो इस पर्टिकुलर लाइन के अबाउट कैलकुलेट करना है. सो अब आप क्या करेंगे, जिस लाइन के अबाउट रिफ्लेक्शन कैलकुलेट करना है वहाँ पे प्लेन मिरर कंसिडर करेंगे. ठीक है अब इस पर्टिकुलर पॉइंट का सिंस हमें इस लाइन के लिए रिफ्लेक्शन कैलकुलेट करना है सो हम इस लाइन और इस पॉइंट के बीच की डिस्टेंस निकालेंगे. ये डिस्टेंस हमारी ये होगी. अब इसको कैलकुलेट करने के लिए 1 मीटर 1 यूनिट डिस्टेंस तो यहाँ पे हो गई, 1 यूनिट डिस्टेंस ये हो गई एंड इस पॉइंट तक पहुँचने के लिए 2 यूनिट की डिस्टेंस और हो गई. विच मीन्स डिस्टेंस बिटवीन दिस पर्टिकुलर पॉइंट एंड दिस लाइन इज 3 यूनिट्स. कितना डिस्टेंस है हमारा, इट इज़ इक्वल टू 3 यूनिट्स. सो विच मीन्स अब जो इस पॉइंट का रिफ्लेक्शन होगा वो इस लाइन से 3 यूनिट की डिस्टेंस पे बनेगा एंड ये लाइन हमारी ऑलरेडी -1 पे है. यू नो ये बेसिकली -1 मीन्स हम सिंस हम इधर हैं एक्स इस वी आर दिस पर्टिकुलर लाइन इज सिचुएटेड इन नेगेटिव एक्स डायरेक्शन. सो दिस पर्टिकुलर डिस्टेंस विल बी -1. ओके सो -1 पे ये ऑलरेडी है एंड ये इसका जो रिफ्लेक्शन पॉइंट होगा उसका डिस्टेंस कितना होना चाहिए, इट विल बी इक्वल टू 3 यूनिट. इट शुड बी इक्वल टू 3 यूनिट. सो विच मीन्स -1 में जब हम 3 और ज़्यादा ऐड करेंगे सो इट विल शिफ्ट टूवर्ड्स मोर नेगेटिव एंड इट इज़ गोइंग टू बी -4. एक्स की वैल्यू क्या हो चुकी होगी हमारी -4.4. सो दिस इज़ हाउ टू कैलकुलेट द रिफ्लेक्शन अबाउट अ गिवन लाइन. सो स्टूडेंट्स विद दिस आई एम क्लोजिंग दिस वीडियो, होपिंग दैट ऑल द थिंग्स डिस्कस इन दिस वीडियो आर क्लियर. And we will be discussing or we will be continuing this topic in the next class. Thank you.